नमस्कार दोस्तों, घरेलू उपचार में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे, अगर आपको खांसी है, कि अभी सर्दियों के मौसम में खांसी है, तो खांसी के लिए घरेलू आप उपचार कर सकते हैं। ये आपके साथ में एक पानी की गिलास, इस प्रकार से पानी की गिलास भरनी हो और साथ में आपको ये नमक लेना है। क्या लेना है? नमक लेना है। नमक दोस्तों 2 से 3 चम्मच नमक लेना है। कितना चम्मच? 3 चम्मच इसके अंदर नमक लेना है और इसमें पानी की गिलास है, ये पानी की गिलास में 3 चम्मच नमक मिला दीजिए। उसके बाद में इसको इतना उबाल करना है कि वो सबसे उबाल करना है और वो सबसे चम्मच, छोटे वाला चम्मच 2 या 3 चम्मच आपके शेष बचे, तब तक इसका उबाल करना है। उसके बाद में आपको ये पानी पीकर सो जाना है और इतना सो जाना है। और अगर आप 2 या 3 दिन आप इसका उपचार करेंगे तो किसी भी प्रकार की खांसी हो आपको, तो 100% दोस्तों आपकी क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी, बिल्कुल कम हो जाएगी और बंद भी हो जाएगी। यानी आप 4 या 5 दिन के अंदर ये करेंगे तो आपकी खांसी लगातार बंद हो जाएगी दोस्तों। तो ये घरेलू उपचार है, खांसी का सबसे बढ़िया इलाज है दोस्तों। कहीं डॉक्टर के पास में जाने की जरूरत नहीं, आपको केवल पानी मिल जाएगा। आपको ये गिलास को भरना, और बाकी सबसे जो ये गिलास इतनी बड़ी है आपको भरना है। उसके बाद में थोड़ा सा पानी रह जाए, यानी उसको उबालना है। क्या है? पानी और नमक को उबालना है। थोड़ा सा पानी रह जाए तो उसे क्या कर, छान कर और पी लेना चाहिए। आप 2-3 दिन करते जाइए, शाम को करते जाइए। और अगर तेज खांसी है तो दिन में 2 बार कीजिए, मॉर्निंग में और शाम को, तो आपका बिल्कुल रूप से आपकी तैयार हो जाएगी खांसी और नमक और खांसी का उपचार। चलिए दोस्तों, एक नए उपचार के साथ में फिर मिलते हैं। वीडियो अच्छे लाइक करें दोस्तों, शेयर जरूर करें, अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में जरूर दें। धन्यवाद।